मेरा नाम है स्पाइडरमैन। आज मैं रेस जीत के दिखाऊंगा। अबे स्पाइडर, तू क्या जीतेगा? मैं हूँ गोरिल्ला, मैं ही जीतूंगा। अरे तुम क्या जीतोगे? मैं हूँ उसने की परी, मैं जीतूंगी। अरे मैं हूँ इंटरनल, मैं जीतूंगा। हा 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 हा। पहले कौन जाएगा? गोरिल्ला गोरिल्ला, मैं जाऊंगा मैं जाऊंगा। जा भाई। तो दोस्तों, आज मैं लूंगा अपनी पल्सर बाइक। गाइस, इनके सामने थोड़ी विल्ली दिखा देता हूँ, नाम अच्छा होगा। या अरे ये तो कूदने लगी। अरे अरे ये क्या बाइक! अरे अरे गोरिल्ला, हो। चलो चलते हैं, जीत के तो हम भी दिखाएंगे गाइस। चलो, वाह, पल्सर बाइक बहुत बढ़िया है गाइस, बहुत ज़्यादा बढ़िया। देखिए क्या चल रही है, आराम से चलो। सबसे जल्दी तो मैं ही करूँगा, क्योंकि मैं ही अभी सबसे आगे चल रहा हूँ अभी गाइस। ये ओ शिट गाइस, नहीं हो गाइस, ओ दुआओं में याद रखना गाइस।